हमारी बॉडी बहुत ही कमाल है और अपने आप को बचाने के लिए कुछ भी कर सकती है। आज मैं बताने वाला हूँ बॉडी से रिलेटेड एक और फैक्ट। क्या आपको पता है कि जब हम छींकते हैं यानी जब हम स्नीज करते हैं तो हमारी आंख ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है और उसको खोलने का हमारे पास कोई भी ऑप्शन नहीं है। यानी हमारे लिए आंख खोलकर छींक मारना बहुत ही मुश्किल है। इसके पीछे के रीजन ये है कि जब हम स्नीज करते हैं तो उसके साथ बहुत से जर्म बाहर आ जाते हैं, जिससे बचने के लिए आंख अपने आप को बंद ही रखना पसंद करती है और ऐसे रहती है हमारी बॉडी सेफ। अगली वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ये वीडियो कैसी लगी वो भी बताएं।